I thank DSW, Chairperson DSW, Professor Ali Mashal Jaisi Saab, Professor Shigufta, Dr. Sabha, Professor Sami, Dr. Ismat, my other colleagues, and all the students who are here in the auditorium. Assalamu alaikum and good afternoon. Thank you for having me over to talk about how to bring about equality, gender equality on the campus. The topic given to me is, as you can see, From Barriers to Bridges, Promoting Gender Equality in Educational Institutions. I will not take much time. Slides total 8 hai, jisme se ye title hata dijiye. Thank you wala slide hata dijiye. To sirf 8 mukhtasar se slides hai. Hum yahan par jama hue hain to know more about gender equality and how best we can make our campus a campus where we treat everybody equally. In the course of the slides, we'll also see ki kya hum sirf equality ki baat karenge ya equity ki baat karenge. Is equality more important or what is actually required is equity. ये हम थोड़ा आगे चल के इस पर गौर करेंगे. कुछ देर पहले डॉक्टर सभा बात कर रहे थे UGC के गाइडलाइंस ऑन जेंडर चैंपियंस. शी टॉक्ड अबाउट द ऑब्जेक्टिव ऑफ द जेंडर चैंपियंस. क्यों यूनिवर्सिटी में जेंडर चैंपियंस होते हैं, उनका क्या रोल होता है. इफ यू कैन लुक एट द स्लाइड, UGC के गाइडलाइंस में जिसका जिक्र डॉक्टर सभा कर रहे थे कुछ देर पहले, वहाँ का जो विजन है, the key words from the vision are given here. The role of gender champions is to create an enabling atmosphere where girls are treated with dignity and respect. Ye key words hai kisi bhi educational institution mein jahan par, if it is not an exclusive girls institution jahan par girls boys dono milkar padhai karte hain, yahan par bahut important ho jata hai, especially in a society like ours, ki girls are given dignity and respect. एंड इसी विजन का एक और की फ्रेज है जेंडर जस्टिस. किस तरह से हम हमारे कैंपस में जेंडर जस्टिस दे सकते हैं बॉयज़ एंड गर्ल्स को इक्वली, बट वाई इज इट दैट गर्ल्स नीड टू लिव विद डिग्निटी और वाई इज इट दैट वी नीड टू गिव रेस्पेक्ट टू दी गर्ल्स. अगर इंट्रोडक्टरी में हम दोबारा नज़र डालें UGC गाइडलाइंस पे एंड द ऑब्जेक्टिव दैट डॉक्टर सभा राइटली पॉइंटेड आउट इन हर एड्रेस. The objective given in the guideline states, this is the main objective. The aim is to make young boys and girls gender sensitive and create social norms that value the girls and their rights. Dono jagah aap dekh rahe hain, vision mein bhi, objective mein bhi, the focus is on girls, the girls' rights, respect and dignity for girls. So I'm very happy that the university has its own gender champions club. I'm sure very good activities will be taken up by the gender champions and their club. क्योंकि मैं आज यहाँ आपके सामने as chairperson ICC ठहरी हूँ, तो I extend an open invitation to everyone, especially to the 4 gender champions here. We request you कि आप ICC से closely जुड़े as volunteers. In fact, हमें official letter लिखने वाले थे to the चेयरपर्सन DSW रिक्वेस्टिंग की यूनिवर्सिटी के जो जेंडर चैंपियंस हैं उन्हें ICC से जोड़ दें. हियरिंग्स में तो जेंडर चैंपियंस विल हैव नो रोल टू प्ले, लेकिन हमारे जितने भी एक्टिविटीज़ हों हम चाहेंगे कि आप ICC से वेरी क्लोजली जुड़े रहें. आने वाले मंडे 30th of October एंड 31st of October को ICC के तहत 2 इवेंट्स होने वाले हैं. आई रिक्वेस्ट द ICC चैम्पियंस स्पेशली एंड एवरीबडी हु इज़ प्रेजेंट हियर to please join us on 30 and 31st. Ek circular alag se issue hoga about that event. Coming back to a topic, jaise ki hum title mein dekhe the, barriers hai and in barriers ko khatam karke humko bridges banana hai. So let us look at the barriers. What are these barriers? Ek aad barriers hai, ek aad obstacles hai ya ek se zyada hai. On your screens you can see a few listed out. Ye nahi ki sirf itne hi hai, आप भी अपने इंटरेक्टिव सेशन में बता सकते हैं कि और कौन से बैरियर्स हैं, स्पेशली बैरियर्स जो गर्ल्स फेस करते हैं व्हेन दे आर इन अ को एजुकेशनल सेटअप. कुछ बैरियर्स होते हैं सोशल बैरियर्स, सोसाइटी से के तहत बनाए गए बैरियर्स होते हैं. इनको ब्रेक करना या इनसे आगे निकलना कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है. सम बैरियर्स आर कल्चरल बैरियर्स, दे आर अ पार्ट ऑफ द कल्चर टू विच वी बिलोंग. And culture may not be the same across the whole of the nation. We have something like the Indian culture, then we have the Bengali culture, we have the Telugu culture, we have the Muslim culture, the Islamic culture, and so on. So, kai baar culture can also become a barrier.
इकोनॉमिक बैरियर भी हो सकता है. समबडी इज वेल प्लेस्ड, हैज एक्सेस टू मेनी थिंग्स, अदर्स मे नॉट बी सो वेल प्लेस्ड, एंड उनके लिए एजुकेशन हासिल करना या किसी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में आना मुश्किल हो सकता है. देर कुड बी लिंग्विस्टिक बैरियर्स. यहाँ पर उर्दू यूनिवर्सिटी में देर आर स्टूडेंट्स फ्रॉम अक्रॉस इंडिया. सबकी अपनी मदर टंग है, सबकी अपनी लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी है. समटाइम्स लिंग्विस्टिक बैरियर्स कुड ऑल्सो क्रिएट हिंडर्स इन प्रमोटिंग जेंडर इक्वालिटी. देन फैमिली कुड बिकम बैरियर. आज भी कई ऐसे फैमिलीज हैं जहाँ पर हम क्लियरली नोटिस कर सकते हैं देर इज अ डिफरेंस इन द अपब्रिंगिंग ऑफ द बॉय चाइल्ड, द मेल चाइल्ड एंड द गर्ल चाइल्ड. तो ये बैरियर से बाहर निकलना भी लड़कियों को बहुत मुश्किल होता है. एट अदर टाइम्स इट कुड बी प्योरली पर्सनल, इट नथिंग टू डू विद सोसाइटी, नथिंग टू डू विद अवर कल्चर, नथिंग टू डू विद लैंग्वेज, नथिंग टू डू विद द फैमिली. हम एज एन इंडिविजुअल अपने आप के लिए कुछ बैरियर्स बना लेते हैं. नहीं वो तो लड़की है. लाइक एक बहुत कॉमन फ्रेज है, लड़कियों की तरह क्यों रो रहे हो. वी दिस इज कॉमन फ्रेज दैट बॉयज हियर ग्रोइंग अप. बट क्राइंग इज नॉर्मल टू ऑल ह्यूमन बींग्स. ऐसा कुछ नहीं कि सिर्फ लड़की रोएगी एंड लड़के नहीं रोएंगे. एंड इट हैज़ अ लॉट टू डू विद अवर माइंड सेट. चेंजिंग माइंड सेट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सोसाइटी में कई लॉज बन सकते हैं, गवर्नमेंट कई लॉज पास कर सकती है, UGC के गाइडलाइंस है जेंडर चैम्पियन के. ये सारे नाकामयाब रहेंगे जब तक कि हमारा माइंड सेट ना चेंज हो. सो लॉज आर नॉट सो इफेक्टिव. वॉट इज मोर इफेक्टिव इज चेंजिंग अवर ओन माइंड सेट. लेट इज लुक एट अ फ्यू वेज ऑफ ओवरकमिंग दीज बैरियर्स. इफ वी कंसिडर अवर सेल्स एज बिलोंगिंग टू वन लार्ज फैमिली. हम एक उम्मा है, वी बिलोंग टू द वर्ल्ड कम्युनिटी. एंड इफ यू हैव रेस्पेक्ट फॉर वन अनादर, नॉट एज बॉय एज गर्ल एज वुमन और मैन, बट एज फेलो ह्यूमन बींग्स. ये म्यूचुअल जो रेस्पेक्ट होती है एक दूसरे के लिए, इसको अगर हम इंकलकेट करते हैं तो काफ़ी हद तक ये जो बैरियर है ये एक ब्रिज में तब्दील हो जाएगा. वेन वी टॉक अबाउट रेस्पेक्ट और डिग्निटी, इट इज़ नॉट समथिंग दैट इज टू बी कमांडेड. मैं रूम में आकर नहीं कह सकती हूँ कि आई एम अ वुमन स्टैंड अप फॉर मी. आई शुड कमांड रेस्पेक्ट नॉट डिमांड रेस्पेक्ट. जितना भी हम बोले लड़कियाँ हैं लड़कियों के लिए ये कीजिए वो कीजिए, द मोर वी कमांड मे बी वी फेल. दिल से आना चाहिए कि रेस्पेक्ट इज समथिंग दैट इज नॉट डिमांडेड, इट इज कमांडेड. शुरुआत में मैं बताई थी कि किस तरह से हमको ये टू वर्ड्स को लेकर सोचना है. आर वी टॉकिंग अबाउट जेंडर इक्वालिटी और इज जेंडर इक्विटी मोर इम्पॉर्टेंट. व्हेन वी टॉक अबाउट इक्वालिटी वी आर टॉकिंग अबाउट समथिंग दैट इज सेम, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, प्रोवाइडिंग सेम रिसोर्सेज टू एवरीवन. इज दैट इनफ? और इज इक्विटी दैट इज फेयरनेस और जस्टिस दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट. यहाँ पर आप देख रहे हैं एक बैलेंस है. एक साइड देयर इज ओनली वन वे, बट टू बैलेंस इट ऑन द अदर साइड, या ऑन द अदर साइड वी नीडेड थ्री. इसी तरह से इमेजिन फॉर एग्जाम्पल कोई इवेंट चल रहा है. ये बहुत फेमस इमेज है. कहीं पर कोई इवेंट चल रहा है एंड तीन बच्चे हैं वो देखना चाह रहे हैं, बट देयर इज अ बैरियर, देयर इज अ वॉल. किसी को भी वहाँ पर जो गेम चल रहा है नहीं नज़र आ रहा है. अगर हम इक्वालिटी देख रहे हैं तो हम शायद तीनों बच्चों को तीन स्टूल दे देंगे, स्टैंड ऑन वन स्टूल ईच, एंड आप देखिए कि वहाँ पर क्या हो रहा है. दैट इज इक्वालिटी. लेकिन अगर ये तीनों बच्चों की हाइट एक बराबर नहीं है तो फिर ये एक एक स्टूल देना इज ऑफ नो यूज. जो सब में छोटे फक्का है उसको शायद हमको तीन स्टूल देना पड़ेगा या दो स्टूल, किसी को एक किसी को दो. दैट इज इक्विटी. इसी तरह से वी हैव टू सी हाउ बेस्ट वी कैन प्लान इक्विटी in the educational institution when we aim towards gender justice. Aur ek maane mein agar hum lete hain to phir we can say that equity is a process and equality is the outcome. Agar hum gender equality qayam karna chahte hain hamare education mein, it is important ki is equality ko hasil karne ke liye hum equity ke raaste jaye. Let us create resources according to need, according to requirement. For a boy student to walk from the hostel to the Department of Education is easier. For a girl student to walk from the hostel to the Department of Education is not the same. So, हर छोटी बड़ी चीज़ पे हमको देखते जाना पड़ता है कि किस तरह से we make things easy for the girl students.
to ensure gender equality, it is also important that we recognize the differences between the two. अगर differences ना होते तो UGC को ये guidelines निकालने की ज़रूरत नहीं थी. When UGC thought of the concept of gender champions, it is inherent that girls and boys are not the same, they're different. तो किस तरह से इसको हम wipe out करें, differences को किस तरह से कम कर दें. Other than the two gender, we have to be open enough to accept any other within this framework. Within an educational institution, there are many spaces. Hostel space होती है, classroom space, recreation, fitness, हमारे पास gym है, open air, auditorium है, restrooms है, we have internal roads, we have our university bus या RTC bus service है. At every stage, how best can we ensure that the girls on campus have a life of dignity and how best can we treat them with respect. Hostel etiquette, यहाँ पर तो girls and boys के hostels अलग है, जैसे कि normally होता है. What we can do now within our education campus, out of respect for the girls students, not loiter around the girls hostels unnecessarily. This way you are ensuring dignity to the girls who live inside the hostel. क्लासरूम में शायद मैं ये पहले के कोई दूसरे सेशंस में बताई हूँ, जब क्लास खत्म होती है, जब सब रूम के बाहर निकलते हैं, आमतौर से हम नोटिस नहीं करते हैं, उस भीड़ में लड़के लड़कियाँ सब निकलते हैं. इफ़ यू नोटिस अ गर्ल ऑल्सो लीविंग द डोर एट द सेम टाइम, पॉज फॉर अ मिनट, लेट द गर्ल लीव द रूम फर्स्ट. जहाँ भी रिक्रिएशन फिटनेस जोन्स है, ओपन टू बॉयज एंड गर्ल्स है हमारे कैंपस पे, यहाँ पर भी अगर थोड़ी एहतियात बरत लें, लड़कियाँ हैं तो लेट देम स्पेंड देयर टाइम, लेट देम मूव आउट, फिर आप जा सकते हैं. कई बिल्डिंग्स में वॉशरूम्स हैं, रेस्टरूम्स हैं, कॉरिडर्स भी है, क्लासरूम्स भी है. अवर बेसिक एटिकेट टेल्स अस कि लेट अस नॉट लॉयटर एनीवेयर नियर द गर्ल्स वॉशरूम, लेट देम यूज इट फ्रीली. ऐसे नहीं लगे कि क्लासरूम के बाहर कोई लड़के ठहरे हुए हैं, वहाँ पर लड़की को जाना है, एंड शी इज हेसिटेंट टू गो आउट इन टू द कॉरिडर. इसी तरह से इंटरनल रोड्स पे भी, ये बात भी मैं पहले के सेशंस में बताई हूँ कि अगर हम अननेसेसरी लॉयटर करते हैं रोड्स पे, तो कुछ लड़कियों को झिझक महसूस हो सकती है टू वॉक डाउन दी रोड. यूनिवर्सिटी की बस सर्विस विच फ्लाइज फ्रॉम द मेन रोड इनसाइड द कैंपस, बेसिक रूल्स है, वेट फॉर द गर्ल्स टू बोर्ड द बस फर्स्ट, इट्स एज सिंपल एज दैट, एंड यू कैन एंश्योर जेंडर इक्वालिटी देयर. टू see how best we can accommodate the girls. There are certain, ये भी पूरा complete chart नहीं है, ये incomplete है. We can add many things that constitute inappropriate behavior. कौन सी चीज़ों को हमको avoid करना है ताकि जो girls हमारे campus में हैं वो comfortable feel करें, उनको लगे कि वो एक dignified, respectful ज़िंदगी बिता रहे हैं on campus. Fixed gaze जो होती है, घूरना किसी को, please avoid that. No comments, no gestures that are demeaning to an individual. Girl or boy, it applies equally. क्योंकि UGC के gender champions में बार बार insistence is on the girls. I also end up talking more about the girls. लेकिन जब हम equality की बात कर रहे हैं, जब हम equity की बात कर रहे हैं, तो it is important that we remember that every individual, boy student or girl student, deserves equal respect and dignity. स्टॉकिंग, किसी का भी पीछा नहीं करना है, ना क्लासरूम से हॉस्टल तक, ना गेट से मेन रोड तक. दीज कॉन्स्टिट्यूट इनअप्रोप्रिएट बिहेवियर, एंड दीज आर ऑल्सो एक्शन. जितने भी यहाँ पर लिस्टेड एक्शन हैं, ये सारे एक्शंस एक गर्ल स्टूडेंट को अनकम्फर्टेबल बना देते हैं, इट अफेक्ट्स देयर लाइफ ऑन कैंपस. सो इट इज़ बेस्ट दैट वी ट्राई वॉट वी कैन डू टू ओवरकम दिस. एंड यहाँ ये चार हमारे जो जेंडर चैम्पियंस हैं, इनका रोल बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है. आप, क्योंकि आप लोग अपने स्टूडेंट्स के लेवल के हैं, यू कॉन्स्टिट्यूट द पीयर ग्रुप, आप देख सकते हैं कि अगर कहीं कुछ कैंपस में ऐसा हो रहा है विच अफेक्ट्स द डिग्निटी और रिस्पेक्ट ऑफ द गर्ल्स, देन यू कैन रेज योर वॉइस, यू कैन कम एंड टॉक टू द नोडल टीचर, यू कैन कम एंड टॉक टू द डीन DSW. एनी काइंड ऑफ कॉम्प्लीमेंट्स दैट आर नॉट लाइक बाई गर्ल्स, एनी काइंड ऑफ इमोजेस, आजकल सभी स्मार्टफोन यूज करते हैं, हम इतने आसानी से इमोजेस यूज़ कर लेते हैं विदाउट इवन थिंकिंग कि हम सही इमोजी सही पर्सन को भेजा रहे हैं या नहीं भेजा रहे हैं. एस्पेशली इमोजेस वेर यू हैव द हार्ट सिंबल, दे मे बी मिसइंटरप्रेटेड. आप सिर्फ इसीलिए भेजा रहे हैं क्योंकि यू लाइक समथिंग, बट दैट इमोजी मे हैव सम अदर मीनिंग एंड द अदर गर्ल हु इज रिसीविंग दोज इमोजेस मे फील ऑफेंडेड.
any kind of touch is inappropriate, intentional or unintentional. बस में चढ़ते उतरते, क्लासरूम में उठते बैठते, ओपन स्पेसेस में, इवेंट्स के टाइम पे, एनी काइंड ऑफ टच इनअप्रोप्रिएट प्लीज अवॉइड. इवेंट्स पे हम देखते हैं, कई इवेंट्स होते हैं हमारी यूनिवर्सिटी में, स्पेशली जहाँ कल्चरल इवेंट्स होते हैं वहाँ पर विजलिंग भी होती है, काफ़ी चीख पुकारा भी होता है. इट इज़ इम्पॉर्टेंट दैट वी रेस्पेक्ट द गर्ल्स अराउंड अस. ओपन एयर ऑडिटोरियम में अगर हम कोई प्रोग्राम देख रहे हैं, इफ़ यू लाइक समथिंग एंड इफ आवर बिहेवियर इज अनरूली, इट मे अपसेट द गर्ल्स इन द ऑडियंस. हाउ टू ब्रिज अ गैप टू ओवरकम दीज बैरियर्स. एक इनअप्रोप्रिएट बिहेवियर को अवॉइड करना है, रिकग्नाइजिंग वॉट आर द डिफरेंट बैरियर्स. And actually, it is very, very simple. If we can nurture a healthy relationship on campus, if we think that we are one team, we belong to one family, the Manu family, क्या हम अपने family के member के साथ कभी ऐसी इस किस्म की बदतमीजी करते हैं या ऐसा कोई नागा वाला हरकत करते हैं? नहीं करते हैं. Just as we give respect to the women, to the girls, ladies in our family, we should think of doing the same with the girl students on campus. So as long as we, all the students on campus, decide कि हम सब एक university के हैं, हम एक family के, हम सबको united रहना है, otherwise we will fall. It's very easy. You have a good nodal officer, you have new gender champions. I'm looking forward to all the activities that this club is planning to take up. ICC is there with you. Before I close, I have one request with Professor Shigupta Shaheen. Ma'am not only heads the Department of English, she is also the OSD1. In your capacity as OSD1, I request that the university also establish a women's cell. Along with ICC and gender champions, there is a third requirement of UGC, that is the women's cell. I think we have not yet established one in the university. At the earliest, if we can establish one, that would also, I think, go a long way, and we will also be in compliance with the UGC guidelines. Thank you so much for having me over. Thank you, Manu, Rutri and Cultural Club, for adding one more club, which is the need of the day. And thank you, Professor Gulfisha Habib, for such a very crisp and concise presentation. I also enjoyed the unintended play on names. I think I take it as a privilege and it is an honor to be, for names to be twinned together. Regarding gender championship, champion, I think I'm very happy to notice that usually at events like this, we find more girls. But I'm very happy to notice the boys have come forward to champion the cause. So I encourage the boys also, because unless, like Professor Gulfisha has pointed out, that we work together for a cause, it will be, otherwise it will be incomplete. So we look forward, and regarding Professor Gulfisha's proposal for a women's cell, I think I keep reminding everybody the mandate of the university is women empowerment, and we tend to keep forgetting this. So I hope that whatever is the requirement as per UGC or otherwise, we need to have a women's cell, not just for the UGC requirement, but for otherwise also in terms with the mandate of the university. So I think we'll take it up forward. I thank all of you for being here today. Thank you. Bahut bahut shukriya, Dr. Sabha, OSD one man, Professor Shigupta Shaheen Sahiba, और आज की स्पीकर प्रोफेसर गुलफिशा हबीब साहिबा और दूसरे फैकल्टी मेंबर, जेंडर चैंपियन क्लब के जिम्मेदार और उसके सेक्रेटरी, जॉइंट सेक्रेटरी. सबसे पहले तो मैं आप लोगों को मुबारकबाद दूंगा इस इनिशिएटिव के लिए, और ये बेहद ज़रूरी है, और ये पूरा जो रेगुलेशन है उसका बहुत उमदा सा खुलासा जो है, हमारे यहाँ उर्दू में दो लफ्ज़ इस्तेमाल किए जाते हैं, इज्जत नफ्स और एहतराम गैर. हम उसको और आम करते हैं, मर्द हो या औरत हो, उसका एहतराम होना चाहिए, उसका ख्याल होना चाहिए, उसकी रियायत होनी चाहिए. यही इंसानियत के बुनियादी तकाजे हैं, और हम उम्मीद करते हैं कि हमारा ये क्लब
यूनिवर्सिटी के अंदर जो है रोशनी फैलाने में, तलबा के दरमियान समझ को जो है आगे बढ़ाने में बहुत ही अहम किरदार अदा करेगा। यूनिवर्सिटी जो कल्चरल क्लब्स हैं उनके बैनर के अंडर में ये क्लब जो है वो इजाफा किया गया। बच्चों, हमारे मुल्क में जिन लोगों की उम्र 14 से लेकर 24 साल है वो लोग 25 करोड़ हैं, जो ज़्यादातर स्कूल से लेकर कॉलेज और यूनिवर्सिटी के दरमियान में हैं, उनके दरमियान में एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग और अच्छी समझ जो है वो बेहद ज़रूरी चीज़ है। ज़माना बदलता है, बदले में ज़माने की भी रियायत करनी चाहिए, और हम लोग तो इस मामले में काफ़ी अभी पीछे चल रहे हैं, तो हमें उम्मीद है कि जो हमारे जेंडर चैम्पियंस हैं वो पूरी यूनिवर्सिटी में जो है एक ऐसी फिज़ा बनाएंगे जहाँ पर बच्चे और बच्चियाँ दोनों बिला खौफ के और बिना किसी तरद्दुद के अपने तालीमी सफ़र को जो है वो पूरा कर सके। और ये इक्वलिटी तो हमारे दस्तूर का भी रिक्वायरमेंट है। आर्टिकल 15 जो है वो हमसे साफ साफ कहता है कि मुल्क में सिर्फ की बुनियाद पर, जेंडर बेसिस पर कोई तफरीक किसी के दरमियान नहीं की जाएगी। तो जो लोग दस्तूर हिंद पर यकीन रखते हैं और भरोसा रखते हैं उन्हें भी चाहिए, खाओ जेंडर चैम्पियन हो या ना हो, वो इस क्लब का पार्ट हो या ना हो। पिछले ज़मानों में क्या होता रहा है वो सब भूल जाइए। मैं आपको बताऊँगा, जब हम लोग छोटे थे स्कूलों में पढ़ते थे तो दादा मियाँ जो है मस्जिद से निकलते थे 40 मिनट के बाद, मतलब घड़ियाँ मिला लीजिए एक दो मिनट लेट होगी, 40 मिनट के बाद वो दरवाजे पर, अंदरूनी दरवाज़ा जो शैलेशीन के बाद था वहाँ पर आके खिखारते थे, और आप समझिए कि बिल्कुल पूरे घर में कर्फ्यू लग जाता था। यानी ऐसा कर्फ्यू लगता था कि कहीं से आवाज़ नहीं आती। अब उसके बाद दादा मियाँ अंदर आते थे, वो उनकी एक मखसूस जगह थी, वहाँ जाके बैठ जाते थे। घर में जो काम करने वाली ख़वातीन थी वो खाना लेके आगे बढ़ती थी और आंगन का हिस्सा जैसे पार करती थी मेरी वालदा किसी तरह से निकलती थी और ट्रे हाथ में लेकर फिर वो दादा मियाँ के पास जाती थी। मुझे नहीं यकीन है कि दादा मियाँ ने कभी मेरी वालदा की शक्ल देखी हो। वो सर झुका के बैठे रहते थे और बात करते रहते थे जब तक वो खाना नहीं खा सकते चुके होते थे। हम में से कोई वालदा के करीब नहीं जा सकता, हम लोग दूर दूर खड़े होकर जो है दालानों में, चारों तरफ दालानें थी, बीच में बड़ा सा आंगन था, वहाँ से इशारा करते थे कि उस कमरे की चाबी कहाँ है, तो वालदा वहीं से बता देती थी कि वहाँ रखी हुई, मगर वो न मैं उनसे बोल सकता था न वो मुझसे। ये तो वो कदीम तरीन बात है जो मेरे हाफिज़े में है। मेरे वालिद साहब बिल्कुल इसके मुखालिफ थे, मगर वो ये कहते थे जब तक मेरे वालदैन हैं घर में वही होगा जो वो चाहते हैं, मैं पसंद नहीं करता, लिहाजा आप लोगों को इंतज़ार करना पड़ेगा, आप लोगों को उस वक्त का इंतज़ार करना पड़ेगा जब मैं इस ख़ानदान का सबसे बड़ा हूँ। और चुनाचे जैसे ही दादा मियाँ का इंतकाल हुआ, ये भी काफ़ी पुरानी बात हम लोगों की बचपनी में हुआ था, और इसके बाद वाले साहब ने ये तमाम बैरियर्स जो है वो हटा दिए। यानी कभी भी हमने वाले साहब और वालदा को दादा मियाँ के सामने इकट्ठा नहीं देखा। तकरीबन 8-10 साल मुझे होश संभालने के बाद भी उनके साथ गुजरना पड़ा। ये पुराने ज़माने की बातें हैं, हम 21वीं सदी में जी रहे हैं, हमारे अंदर का शऊर जो है वो बदलते हुए ज़माने के जो है मुताबिक होना चाहिए। मुझे बेहद खुशी है, मैं डॉक्टर सबा खातून को और उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ, और मैं खुशी से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ प्रोफेसर गुलफिशा हबीब साहबा का जिन्होंने ताउन किया, और मैं उनसे ये ख्वाहिश करूँगा कि मुस्तकबिल में भी जो है वो जो है तवज्जो रखें इस क्लब पर, और जो मिशन है इसका उस पर भी, और ये उनके अपने जिम्मेदारियों से बहुत ही करीब है ICC। मैं अपनी टीम से भी कहूँगा कि वो प्रोफेसर गुलफिशा हबीब से रابطے में रहें हमेशा, और उनकी रहनुमाई भी इस सिलसिले में लेते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे उम्मीद है कि जो जेंडर चैम्पियंस हैं इस क्लब से वाबस्ता हैं वो एक सिन्फी मुसावात, सिन्फी बराबरी की एक फ़िज़ा को बनाने में नुमाया रोल अदा करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया सर, और जो उम्मीदें आपको जेंडर चैम्पियन क्लब से हैं ज़रूर हम उस पर पूरा उतरने की 100% कोशिश करेंगे सर।